हरियाणा विधानसभा चुनाव में इंडियन नेशनल लोकदल बसपा गठबंधन को करारी हार का सामना करना पड़ा। इनेलो सिर्फ 2 सीटों पर जीत दर्ज कर पाई। नतीजों में ये भी स्पष्ट है कि हरियाणा में बहुजन समाज पार्टी को तगड़ा झटका लगा है। बसपा यहां एक भी सीट जीतने में कामयाब नहीं हो पाई। दूसरी तरफ बसपा का दावा है कि हरियाणा में पार्टी कमजोर नहीं बल्कि मजबूत हुई है। बसपा के अनुसार उसका वोट प्रतिशत पिछले चुनाव की तुलना में यहां बेहतर हुआ है। बहुजन समाज पार्टी की हरियाणा इकाई ने अपने सोशल मीडिया साइट पर एक पोस्ट के जरिए समझाया भी है कि कैसे बसपा करारी हार के बाद भी हरियाणा में मजबूत हुई है। इस पोस्ट में लिखा है कि जिन 36 विधानसभा सीटों पर बसपा प्रत्याशियों ने चुनाव लड़ा, उस पर बसपा को करीब 2,52,671 वोट मिले, जो इन सीटों पर डाले गए कुल वोटों का करीब 4.51% है। ये 2019 के विधानसभा चुनावों में मिले 4.14 वोट प्रतिशत से अधिक है। गौरतलब है कि 2019 में बीएसपी ने राज्य में 82 सीटों पर चुनाव लड़ा था। इसके अलावा बसपा ने अपने 2024 के लोकसभा चुनावों में पड़े वोट प्रतिशत यानी 1.28% से अधिक वोट हासिल करते हुए करीब 1.82% वोट हासिल किए हैं, जो हरियाणा की जनता के बीच बीएसपी के बढ़ते जनाधार को दर्शाता है। यही नहीं बल्कि बीएसपी इनेलो गठबंधन को कुल 5.96% वोट मिले हैं, जो फिर से 2019 के हरियाणा विधानसभा चुनावों में मिले वोटों से कहीं अधिक है। पिछले 2 चुनावों में बसपा को मिले वोट और प्रतिशत के आधार पर पार्टी ने दावा किया है कि उसका आधार पिछले चुनाव से ज्यादा बढ़ा है। ये सच है कि बसपा एक भी सीट नहीं जीत पाई, मगर 1 सीट पर नंबर 2 और 7 सीटों पर नंबर 3 रही है। हालांकि हरियाणा में हार के बाद मायावती ने तो यहां तक ऐलान कर दिया है कि अब आगे से किसी भी क्षेत्रीय दल से कोई गठबंधन बसपा नहीं करेगी, जबकि बसपा ने एनडीए और इंडिया गठबंधन से पहले ही दूरी बनाई हुई है। बसपा सुप्रीमो मायावती ने पोस्ट कर कहा था कि यूपी सहित दूसरे राज्यों के चुनावों में भी बीएसपी का वोट गठबंधन की पार्टियों को ट्रांसफर हो जाता है, लेकिन उन पार्टियों में अपना वोट बसपा की तरफ ट्रांसफर कराने की क्षमता नहीं होने के कारण अपेक्षित चुनाव परिणाम नहीं मिलते। इसकी वजह से पार्टी में निराशा का भाव आता है और उस हानि से बचाने के लिए अब पंजाब और हरियाणा की पार्टियों से गठबंधन नहीं करने का निर्णय पार्टी ने लिया है। एबीपी गंगा, खबर आपकी, जुबान आपकी।